हाय फ्रेंड्स वेलकम टू ग्रीन कैरी गार्डन केयर टिप्स चैनल आज हम आपको सिखाएंगे होम किचन गार्डन में ताजा और फ्रेश सब्जियां लगाने का तरीका जो कि बहुत ही बेनिफिशरी है मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग जरखेज मट्टी मट्टी को इस तरह खुशी कर लें खासकर सर्दियों के सीजन में जब आपने सब्जियां लगानी है सबसे पहले कैरी बनाएं अच्छी तरह मिट्टी को गुडाई करें ये मेरे पास मिर्ची के प्लांट है जो कि मैंने यहाँ पर लगा दिए हैं अब इनसे ग्रो स्टार्ट हो जाएगी तो घर में एक खूबसूरत गार्डन बनाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ती है और गार्डन को इस तरह ब्यूटीफुल और गुड लुकिंग बनाने के लिए कलर तो करना बहुत ही ज़रूरी है और वाइट कलर हो तो क्या बात जमीन को हमवार करके दो तरीकों से सरसों लगाई जा सकती है ये सरसों का सीड है और फ्रेश सीड है बहुत अच्छी उगाव करेगा ये पाले का सीड है और ये भी बहुत ज़बरदस्त उगाव करने वाला सीड है मेथी मटर और इसके साथ लंबे बैंगन इसको भी हम घर में उगा सकते हैं खाने में ये बहुत ही लजीज और टेस्टी होते हैं और इसके साथ मूंगरों का सीड है देसी और हाइब्रिड सूंगरे तो ये दो किस्मों के भी हम बेजाज सरसों जो है बाज़ार से आसानी के साथ मिल जाती है बीस से तीस रुपये के अंदर काफ़ी मिल जाती है खुश्क सीड लगाने का तरीका सीड को अच्छी तरह छान लें ताकि इससे मोटा और अच्छा सीड आप एक तरफ कर लें इसके बाद जमीन आप हमवार करने के साथ इसके अंदर उंगलियों से थोड़ी थोड़ी लाइनें डाल लें और इस तरह इसके अंदर सीड प्रिंकल कर लें और बाद में इसके ऊपर पानी लगा दें सीड लगाने का दूसरा तरीका हमवार मट्टी में ज़्यादा पानी डाल लें ऊपर बीज से प्रिंकल का लें खुद ब खुद दो तीन दिन में उगना स्टार्ट हो जाएगा मूली का बीज जो है वो सेम टू सेम संगरा और मूंगरा की तरह होता है संगरे का और मूंगरे का बीज थोड़ा सा मोटा होता है होता यही है इसी तरह का होता है जब पानी लगा दें उसके बाद आपकी मट्टी में नमी जहाँ पर मौजूद हो तो चुटकी से एक दाना पकड़ें और ज़मीन के अंदर लगा दें इन श्ला ये तीन से चार दिन में उगना स्टार्ट हो जाएगा जैसे ही बीज को नमी मिलेगी रात भर ये ज़मीन में रहेगा तो उगना स्टार्ट हो जाएगा पालक का सीड ये थोड़ा सा मोटा होता है और इस सीड को हमने अपने घर में तैयार किया था और इसको इसी तरह लगाया जा सकता है चुटकी में भी लगा सकते हैं ज़मीन में और खेली में भी लगा सकते हैं इसके अलावा इसको भी लगाने के बाद इसके ऊपर हल्का सा वाटरिंग कर देंगे अगर नमी होगी पहले तो पानी देने की ज़रूरत नहीं उसी मिट्टी को गुडाई करें और उसके अंदर बीज लगा दें चुटकी लगाने का एक खास मकसद है पौधे उगे भी ज्यादा और लगे भी ज्यादा खूबसूरत आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का जहर जरूर करें अल्लाह हाफिज